नमस्कार, हरिओम आप सबको। होप सब बढ़िया से है। आप सब जानते हैं कि आजकल नवरात्र चल रहे हैं और कितने लोग यहाँ पे हैं जो मुझे सुन रहे हैं, जो नवरात्रों में अपने दिल से वो मांग रहे हैं या वो प्रे कर रहे हैं, जो वो कई सालों से चाहते हैं या कुछ टाइम से चाहते रहे हैं, या किसी दुविधा से जूझ रहे हैं, चाहे हेल्थ को लेके, रिलेशनशिप्स को लेके, पैसे को लेके, करियर्स में लेके, जो भी इश्यूज़ हैं। ये एक बहुत प्यारा सही वक्त है उसके लिए रेमेडीज़ करने का, उसके लिए प्रार्थना करने का माँ दुर्गा से। और जो भी आप प्रे करेंगे, जो भी आप प्यार से भगवान से मांगेंगे इस वक्त दिल से, वो काफ़ी चांसेस होते हैं कि इस मोमेंट पे, इस टाइम पे तभी बोला बोला जाता है कि अगर आप इस मोमेंट पे अपने दिमाग को अपने कंट्रोल में रख पाए, जिससे कि आप नॉन वेज नहीं खाते हैं, हार्ड ड्रिंक्स नहीं लेते हैं, ताकि आपका सब कंट्रोल में रहे। और जितना आपका कंट्रोल में रहेगा उतना आप हायर फ्रिक्वेंसी से कनेक्ट करके वो अपनी प्रेयर को सही जगह पहुंचा पाएंगे यूनिवर्स में, और वो यूनिवर्स आपको रेसिप्रोकेट करके वो दे पाएगा फटाफट। तो बड़े फास्ट मोशन में, फास्ट एक्शन में, फास्ट रिएक्शन आता है इसमें। तो आप ज़रूर करिए। आजकल मैं देख रहा हूँ कि लोगों को बहुत एलर्जिक कफ भी हो रही है, जुकाम खांसी भी हो रहे हैं। तो ये तो आप फटाफट मैनेज कर सकते हैं ठीक करना। जैसे मैं आपको एक हीलिंग कोड दे रहा हूँ, 1314 335, 1314 335, या लेफ्ट साइड ऑफ द बॉडी में, चाहे रिस्ट में लिखें, बाजू में लिख लीजिए, और इसको नंबर वाइज 1314 355, 55 नहीं बोलिए आप, 355 करके पूरा रिपीट करिएगा। तो इससे जल्दी फ़र्क पड़ेगा। चाहे वो बच्चों को भी करवाइए और इसको यूज़ करिए इस तरह से। और कितने लोग हैं जिनको सुबह उठ के एक थोड़ा सा डिप्रेसिव टेंडेंसी रहती है, सुबह उठने के बाद खुशी नहीं होती, जज्बा मतलब एक्साइटमेंट नहीं रहती, थोड़ा डाउन फील करते हैं। तो उनके लिए एक एफर्मेशन है, विच इज़ ईच डे इज़ अ गिफ्ट एंड आई चूज टू ओपन ईच गिफ्ट विद लॉट ऑफ जॉय एंड ग्रैटिट्यूड। तो सुबह उठ के करिए, इसको प्रैक्टिस करिए। बेशक आप दिन में भी करिए, लेकिन एक आदत बना लीजिए। बेशक आप इसका रिकॉर्ड करके अपने अलार्म में लगा लो, ईच डे इज़ अ गिफ्ट। तो बिगिनिंग ऑफ ईच डे इज़ अ गिफ्ट एंड आई चूज टू ओपन ईच गिफ्ट विद लॉट ऑफ जॉय एंड ग्रैटिट्यूड। अब दिल को खोलो, अपने हार्ट चक्रा को खोल के यूनिवर्स को समाने दो, मौका दो, और आपकी ज़्यादातर हीलिंग तो ऐसी हो जाएगी। वंस यू आर हील्ड फ्रॉम हेयर, फ्रॉम योर हार्ट, ऑटोमेटिकली सारे ऑर्गन्स में हीलिंग चली जाती है, आपके कण कण में, सेल्स में हीलिंग जाती है। तो सेल्फ हीलिंग करो। ये बहुत अच्छा समय है। ये 9 रातें, मतलब 9 दिन, रातें तो बोला जाता है, बट ये 9 दिन कभी भी आप ये करते रहिए, इन चीज़ों में समा जाइए थोड़ा और ज़्यादा। अगर अब तक ज़्यादा नहीं भी किया हो, अभी भी कुछ दिन और हैं हमारे पास। ये सारे अच्छे ही दिन ही हैं, वैसे तो सब दिन अच्छे होते हैं, लेकिन टेंडेंसीज ऐसी होती हैं जब आप ऐसे फील करते हैं या जब आप डाउन फील करते हैं तो सेल्फ मोटिवेट नहीं कर पाते। ये आप इसका फ़ायदा उठाइए और ये करिए। और ज़रूर कमेंट करिए अगर किसी और तरह से इन तरह के कोड्स में जो आप समझते हो कि आपको कोड चाहिए, किस तरह की हेल्थ इश्यूज़ को आप डील कर रहे हैं, आई विल सर्टनली ट्राई एंड हेल्प यू। एंड एक जल्दी ही, मैंने कल भी बताया था, एक व्हाट्सएप आजकल एक शुरू हो गया है, व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट कुछ और कहते हैं उसको, चैनल, आई थिंक व्हाट्सएप चैनल। तो आई विल बी स्टार्टिंग विद दैट, आई विल कीप सेंडिंग सम मोर सच कोड्स एंड सच इंफॉर्मेशंस टू यू। तो ज़रूर उसको बारे में अगर आपको डायरेक्टली रिस्पॉन्ड करना हो तो आप कर सकते हैं इस पर। थैंक यू। हरिओम, जय माता दी।